अगर बात करें किसी देश की सेना की शक्ति के बारे में तो वो होता है उनका हथियार। और हथियार अगर बड़ी संख्या में कहीं से आते हो तो वो जगह बेहद खास हो जाती है, क्योंकि इन हथियारों के बल पर युद्ध का रूप बदला जा सकता है। अगर सही समय पर सेना को हथियार ही न मिले तो युद्ध सेना ऐसे ही हार जाए, और अगर घातक हथियार मिले तो युद्ध का पासा पलट जाए। ये जो शख्स आप देख रहे हैं, इस शख्स की वजह से इस वक्त चीन में हड़कंप मचा हुआ है और जिनपिंग ने कुछ ऐसा कर दिया है इस शख्स के साथ जिसे देखकर आप यही कहेंगे कि शायद जिनपिंग भी सठिया गया है और अपने पांव पर इतनी बड़ी कुल्हाड़ी मार दी है। आखिर क्या हुआ है चीन के हथियारों के खजाने में? तो वहीं दूसरी तरफ भारत ने भी अब तिब्बत कार्ड आखिरकार खेल ही दिया, जो बेहद जरूरी था। चीन खेलना चाहता था अरुणाचल प्रदेश का कार्ड, पर उससे पहले भारत ने ही खेल दिया। आ गए दलाई लामा सामने। इसके अलावा बहुत कुछ, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। इस वक्त चीन के अंदर जो राजनीति चल रही है उस राजनीति में ये शख्स बहुत बड़ा मोहरा बना है। अब ये है कौन तो आप जान लीजिए। ये वो शख्स है जो चीन की सेना में जितने हथियार जाते हैं उसका 80 से 90% तक यही पहुंचाता है। दरअसल चीन का सबसे बड़ा हथियारों की कंपनी है नोरिनको ग्रुप। ये 500 फॉर्चून कंपनी है। अब इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कंपनी कितनी बड़ी है। इस कंपनी का चेयरमैन था विंग जियाओ, जो इस वक्त 65 साल के हैं। और आपको बता दें चीन में ये नियम है कि चाहे वो बिजनेसमैन हो चाहे कोई बड़े ओहदे वाला हो, सभी को चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की शपथ लेनी पड़ती है, मेंबर बनना पड़ता है। और नोरिनको ग्रुप के ये चेयरमैन भी काफी समय तक चीन के सीसीपी पार्टी के सेक्रेटरी रहे। नोरिनको जो इनकी कंपनी है ये बड़ी मिलिट्री इंडस्ट्रियल ग्रुप है, यानी हथियारों को पहुंचाना, टेक्निकल सपोर्ट देना, और न सिर्फ चीन की सेना को बल्कि विदेशों में भी जो चीन हथियारों की सप्लाई करता है उसमें भी ये शामिल है। हालांकि इस कंपनी के और भी बड़े बड़े बिजनेस हैं जो ऑयल में, गैस में है। काफी समय तक ये बंदा सीसीपी में रहा, लेकिन अब अचानक से जिनपिंग ने इसको अरेस्ट करा दिया है। ये बंदा गिरफ्तार हो गया है। अब जिनपिंग ने इसे गिरफ्तार क्यों करवाया तो पहले आरोपों को सुनिए। जिनपिंग का ये आरोप है कि ये वो शख्स है जिसने बहुत सारा घूस लिया, हमेशा गोल्फ खेलने में व्यस्त रहता है और गिफ्ट लेता रहता है। इसके जरिए इसके रिश्तेदारों ने बहुत बड़े बड़े मुनाफे कमाए, कंपनियां बनाई फॉल्स की, और मुनाफा वो कमाते चले गए। कुल मिलाकर ये बहुत भ्रष्टाचारी है और इसकी वजह से चीन को बहुत नुकसान हो रहा है। वैसे जितने बड़े बड़े आरोप लगे हैं उनमें एक और आरोप ये भी लगा है कि यह चीन की जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसके नियमों का पालन नहीं करता है, इसलिए अब इसे अरेस्ट किया गया है और अब इस पे मुकदमा चलेगा। वैसे आपको बता दे इन जियाओ पर काफी समय से जिनपिंग की नजर थी और उन्हें ये लग रहा है कि इस शख्स के हाथ में हथियारों को पीएलए तक पहुंचाने की शक्ति है, यानी अगर ये चाहे तो मेरे तख्ता पलट में साझेदार बन सकता है। वैसे आपको बता दे असल कारण ये है कि चीन में जो भी बिजनेसमैन आगे बढ़ रहे हैं, जिनके पास भी पैसा आ रहा है, जिनपिंग को उससे डर लगने लग रहा है और उस डर की वजह से जिनपिंग उन सारे शख्स को या तो अरेस्ट कर रहे हैं या किसी न किसी राजनीतिक कारणों से फंसा रहे हैं, और यही इनके साथ हो रहा है। लेकिन ये जिनपिंग के खुद के पैरों में कुल्हाड़ी मारने जैसा है। ऐसे में अब विदेशी निवेश डर के मारे कम हो रहा है चीन की किसी भी कंपनी में, क्योंकि भरोसा नहीं हो रहा है कि अचानक से जिनपिंग किसी कंपनी के लिए क्या फैसला ले। तो वहीं इन जैसे बिजनेसमैन भी अब डर रहे हैं चीनी राष्ट्रपति के फैसलों से और देश के प्रति निष्ठा से। कहीं
कहीं न कहीं से चीन पर ही प्रभाव डालेंगे। वहीं दूसरी तरफ आपने देखा ही अरुणाचल प्रदेश में तवांग जिले में चीन का एक कदम चीन के ऊपर कितना ज्यादा भारी पड़ रहा है। अरुणाचल प्रदेश को लेकर एक के बाद एक भारत बड़े एक्शन में आ रहा है। वैसे अरुणाचल प्रदेश में भारत को घेरने के लिए चीन ने तिब्बत का सहारा लिया। तिब्बत के नौजवानों को नौकरी का लालच देकर और भी कई तरह का लालच देकर सेना में भर्ती करना शुरू किया और वहीं कुछ को भारत की जासूसी में भी लगा दिया। अब इससे चीन के पास दो मकसद हैं। एक तो तिब्बती लोगों को भारतीय सेना के सामने खड़ा कर देंगे और अगर भारतीय सेना वार करती है तो तिब्बत के साथ रिश्ते खराब होंगे और अगर नहीं वार करती है तो भारतीय सेना कमजोर हो जाएगी। और दूसरी बड़ी बात यह है कि अरुणाचल प्रदेश लद्दाख का जो बर्फीला जगह है, यहाँ पर चीनी सेना टिक नहीं पा रही है। चीनी कमांडर भी एक के बाद एक धराशायी हो रहे हैं और जिस तरीके से रफ्तार चल रहा है वैसे में चीनी सेना आने वाली सर्दियों में भारत का मुकाबला कर पाए ये बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। ऐसे में चीन ने बड़ी गहरी चाल चली और तिब्बती लड़कों को भर्ती करना शुरू कर दिया ताकि भारत की सेना के खिलाफ एक यूनिट बनाई जाए। पर यहाँ पर भारत ने अब चीन से भी बड़ी चाल चल दी और तिब्बत कार्ड को कर दिया है फेल। एक तो भारत ने जहाँ अपनी सेना में एक नया ट्रेनिंग शुरू किया है, इस ट्रेनिंग के तहत भारतीय सेना के वो जवान जो तैनात रहते हैं अरुणाचल प्रदेश और लद्दाख की सीमा पर, उन्हें तिब्बती संस्कृति और तिब्बती भाषा का ट्रेनिंग दिया जा रहा है ताकि वो सामने वाले की बात समझ सके, ऐसा कोई काम न करें जिससे तिब्बती आहत हो और तिब्बतियों को समझा सके सच्चाई ताकि तिब्बती लोगों के साथ समन्वय बना सके। तो वहीं दूसरी तरफ अब दलाई लामा भी उतरे हैं। दरअसल दलाई लामा सर्वोच्च गुरु हैं तिब्बत के। अब इनके मानने वाले बहुत ज्यादा हैं तिब्बत में। ये जो कहते हैं उसे कानून के रूप में मानते हैं तिब्बती लोग। अब इन्होंने एक तो चीन के खिलाफ बयान दिया है और ये कहना शुरू कर दिया है कि चीन को कोई हक नहीं है कि वो नए लामा का चुनाव करे। नए लामा का चुनाव तिब्बत के लोग करेंगे, हम लोग करेंगे, न कि चीन करेगा। चीन ने हमारा कब्जा किया है, न कि हम स्वेच्छा से उससे मिले हैं। ऐसे में चीन कौन होता है जो नए लामा की खोज करे। आपको बता दें दलाई लामा से चीन बहुत चिढ़ता है और दलाई लामा से चिढ़ने की वजह ये है कि दलाई लामा बहुत प्रभाव रखते हैं तिब्बती लोगों पर। भारत को भी कई बार दलाई लामा को लेकर चेता चुका है चीन, पर भारत ने चीन की बातों को अनसुना करते हुए दलाई लामा को अपने देश में न सिर्फ शरण दिया है बल्कि सम्मान भी दिया है। और हाल ही में पीएम मोदी ने दलाई लामा से बातचीत भी की और आपको बता दे दलाई लामा और पीएम मोदी के बीच काफी अच्छे संबंध भी बताए जाते हैं। अब इस बयान के बाद जो तिब्बती लोग हैं वो दलाई लामा का ही अनुसरण करेंगे। अब हर जगह 100% तो नहीं होता है, लेकिन अधिकांश तिब्बती दलाई लामा के विचारों पर चलते हैं। ऐसे में अगर दलाई लामा युद्ध के समय ये आह्वान करते हैं कि जो तिब्बती लड़के चीन की तरफ से लड़ रहे हैं वो भारत के खिलाफ न लड़ें, तो इसका असर बहुत ही ज्यादा होगा। वैसे आपको क्या लगता है? चीन अब खुद को खत्म करने की राह पर चल पड़ा है? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।